हेलो दोस्तों, आज की वीडियो फ़नी एंड कॉमेडी कंटेंट से रिलेटेड है। यदि दोस्तों आप भी यूट्यूब पर फ़नी एंड कॉमेडी वीडियो बनाकर अपलोड करते हो तो दोस्तों ये दोनों कैटेगरी ऐसी है। इस कैटेगरी की वीडियो के लिए साउंड इफ़ेक्ट वो बहुत ज़रूरी होता है जो हमको यूट्यूब से ही डाउनलोड करना पड़ता है। लेकिन दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसी वेबसाइट बताऊंगा जिससे आप अपनी वीडियो के लिए कोई सा भी साउंड इफ़ेक्ट आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं, एकदम हाई क्वालिटी में और बिल्कुल फ्री में। तो दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों आपको अपने फ़ोन में क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लेना है एंड इसमें दोस्तों हमको एक वेबसाइट सर्च करनी है जिसका नाम है myinstant.com। इस वाली वेबसाइट को आपको सर्च कर देना है। इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, तो आपको इस वाली वेबसाइट को ओपन कर लेनी है। तो दोस्तों इसका इंटरफेस कुछ ऐसा आ जाएगा आपके सामने। ये जो आप कुछ कलर देख रहे हैं ये साउंड इफेक्ट है जो कॉमेडी एंड फनी वीडियो में यूज होते हैं। तो दोस्तों आपको इसे प्ले करने के लिए आपको जिसको भी प्ले करना है उसके ऊपर आपको क्लिक करना है। ये देखिए दोस्तों, यहाँ पर देखिए दोस्तों पूरी तरीके के साउंड इफेक्ट मिल जाएंगे। तो आपको कोई सा भी डाउनलोड करना है इसके लिए आपको एनिमी वाव ये लिखा आ रहा है, नीचे वर्ड लिखे आ रहे हैं, इनके ऊपर आपको क्लिक करना है एंड दोस्तों आपके सामने ऐड ओपन होएगा, इसको आपको कट कर देना है। एंड यहाँ पर देखिए दोस्तों आपको स्क्रॉल डाउन करना है एंड यहाँ पर नीचे ही नीचे आपको एक ऑप्शन मिलेगा डाउनलोड MP3, इसके ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है और आपको डाउनलोड का पॉपअप आ जाएगा। तो इसके ऊपर आपको डाउनलोड कर लेना है इसे। तो ये हमारा डाउनलोड हो जाएगा। तो ये देखिए दोस्तों हमारा साउंड इफेक्ट डाउनलोड हो गया है बिल्कुल आसान तरीके से हाई क्वालिटी में। तो आप इसे अपनी फ़नी वीडियो एंड कॉमेडी वीडियो में यूज कर सकते हो। तो दोस्तों वीडियो अच्छी लगी तो लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।